हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब चैनल एक्सपीरियंस ट्यूटर में आपका स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे आरआरबी एनटीपीसी 2019 का एग्जाम्स के लिए मैथ्स का प्रिपरेशन, मैथ्स का नंबर सिस्टम पार्ट 6। आज का डिस्कशन प्रारंभ करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, अगर आप हमारे YouTube चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। इससे आप हमारे कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे और आपको ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी कोई वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड करेंगे। तो आज का पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन पे, 10 to the power 1 plus 10 to the power 2 10 to the plus 10 to the power 3 प्लस ऐसे डॉट डॉट करके 10 to the power 100 है और डिवाइड किया है 60 से 6 से। तो आपको रिमाइंडर निकालना है। तो यहाँ पे देखिए 10 इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 6 प्लस 4 लिख सकते हैं ना। अब यहाँ पे 6 से डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा, रिमाइंडर 4 बचेगा। तो इस तरह हर एक टर्म में क्या बचेगा, हमारा एक 4 बचेगा। ठीक है, और 3 4 मिलकर 6 से पूरा पूरी डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, क्यों, 3 4 मिलकर 12 बनाएंगे, 6 2 जा 12, तो पूरा पूरी डिवाइड हो जाएगा। इसलिए ये जो है 4 to the power 1 प्लस 4 to the 4 स्क्वायर प्लस 4 क्यूब प्लस 4 to the power 4, ये 4 to the power 99 तक पूरा कट जाएगा। ठीक है, इस कंसेप्ट के हिसाब से। तो अब ये देखिए, ये जो टर्म है हमारा, ये पूरा कट जाएगा, पूरा का पूरा टर्म कट जाएगा। ठीक है, अब इसको इस वाले को इस फॉर्म में ला दिया, रिमाइंडर इतना बचेगा, उस फॉर्म में ला दिया। अब ये जो 10 टू द पावर 100 है उसके बदले में 4 रिमाइंडर क्या बचेगा, 4 टू द पावर 4 टू द पावर 100। ठीक है, तो क्योंकि 6 से डिवाइड कर रहे हैं तो 4 बचेगा, 4 का पावर 100। ठीक है, अब ये जो टर्म बचा 4 टू द पावर 100, हाँ, अपॉन ये 6, ये बच गया हमारा। बाकी ये जो टर्म है 4 टू द पावर 1 से लेके 4 टू द पावर 99 अपॉन 6 पूरा कट गया। अब इसको 4 टू द पावर 100 अपॉन 6 का क्या बचेगा, रिमाइंडर 4 बचेगा। ठीक है, अच्छा, अब मान लीजिए प्रश्न में ऐसा होता कि भाई 100 101 तक है, ये 100 नहीं, 4 टू द पावर 101 तक है, तो इसमें क्या होते, 2 4 बचते। ठीक है, तो 100 टू द पावर 4 टू द पावर 100 प्लस 4 टू द पावर 101 अपॉन 6, तो एक 4 इसके लिए बचता, एक 4 इसके लिए बचता, तो 4 प्लस 4 4 प्लस 4 अपॉन 6 होता, रिमाइंडर 6 8 अपॉन 6 होता, तो रिमाइंडर 2 बचता। इस तरह से हम इसको सॉल्व करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन है 3 टू द पावर 162 अपॉन 62। ठीक है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, 3 टू द पावर 162 को 3 टू द पावर 4 इंटू 3 टू द पावर 158 लिख सकते हैं। 158 प्लस 4 कितना होता है, 162 होता है। प्रोडक्ट में पावर क्या होते हैं, ऐड होते हैं। ठीक है, तो ऐसे लिख दिया। और 162 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 इंटू 81 लिख सकते हैं। करेक्ट, अच्छा, अब देखिए, तो हम इसको 3 टू द पावर 4 इंटू 10 3 टू द पावर 158 अपॉन 162 को लिख सकते हैं 2 इंटू 81। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हिसाब से देखिए 81 और 3 टू द पावर 4 ये तो कट जाएगा। 3 टू द पावर 4 कितना होता है, नहीं ये कटेगा नहीं, तो इसको 3 9 इंटू 9 9 इंटू 9 81 होता है, ये कट जाएगा। ठीक है, इसको हम लिखेंगे नहीं, इसको हम लिखेंगे नहीं, इसको बाद में करेंगे। इनको छोड़ के हम क्या बचा, 3 टू द पावर 158 बचा, वो लिखेंगे, अपॉन 2 बचा, ये लिखेंगे। 3 टू द पावर 158, 3 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 प्लस 1 लिखेंगे, अपॉन 2, 3 2 प्लस 1 टू द पावर 158 अपॉन 2। अब देखिए
2 टू द पावर 158 अपॉन 2 यदि हम करते हैं तो वो पूरा पूरी कट जाएगा, लेकिन 1 जो है वो 1 टू द पावर 158 अपॉन 2 वो नहीं कटेगा, ठीक है। वो तो हमारा इस केस में रिमाइंडर क्या बचेगा, 1 बचेगा, ठीक है। ये आप फॉर्मूला हमने पहले लास्ट क्लास में x प्लस ए टू द पावर n अपॉन x जो करते हैं उसका क्या बचता है, a टू द पावर n बचता है, तो a का 158 आ गया, तो a टू द पावर n, तो 1 का पावर 158 1 ही होता है। लेकिन और एक काम करना है यहाँ पे, जिससे ये डिवाइड किया गया है 81, उसको रिमाइंडर, टोटल रिमाइंडर इस केस में निकालने के लिए 81 से मल्टीप्लाई करना है। ये ट्रिक से याद रखिएगा, 1 यहाँ पे जितना भी रिमाइंडर आया उसको जिससे डिवाइड किया है उससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जिससे डिवाइड किया उसे से मल्टीप्लाई करना है, ये याद रखिएगा ये टिप्स। अब नेक्स्ट है, इसी तरह का सम है 5 टू द पावर 250 अपॉन 250, रिमाइंडर निकालना है, तो 5 टू द पावर 250 अपॉन 250 लिख दिया। अब 5 टू द पावर 250 को हम 5 टू द पावर 3 इंटू 5 टू द पावर 247 लिख सकते हैं। 247 प्लस 3, ये पावर को मल्टीप्लाई में पावर ऐड होते हैं, इनको करेंगे तो 247 प्लस 3 250 ही होता है। तो हमने कुछ नहीं किया, जस्ट इसको डिफ्रेंशिएट किया, इसको डिफरेंट मल्टीप्लिकेशन में लिखा, डिफरेंट फैक्टर्स में लिखा। अब 250 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू 125, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, इसको हम नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, 5 टू द पावर 247 अपॉन 2, बाकी को लिख दिया। 5 टू द पावर 247 को हम लिख सकते हैं 4 प्लस 1 अपॉन 2, ठीक है, लिखा जा सकता है इसको, हमने लिख दिया। तो इस केस में हमारा रिमाइंडर क्या बचा, x प्लस 1 टू द पावर 247 अपॉन 2, तो x प्लस ए टू द पावर n अपॉन x, क्या रिमाइंडर यहाँ पे क्या आएगा, 1 आएगा। लेकिन यहाँ पे और एक जिससे हमने डिवाइड किया है उसी से हमें मल्टीप्लाई भी करना है फाइनल रिमाइंडर के लिए, जैसे अभी पिछले सम में किया था। तो 1 इंटू 125 से डिवाइड किया था, तो यहाँ पे देखिए इतना आ गया, 125 रिमाइंडर बचा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब क्वेश्चन है 2 टू द पावर 111 अपॉन 5 है, ठीक है। तो उसी तरह लिखेंगे 2 टू द पावर 111 अपॉन 5, 2 टू द पावर 111 को 2 इंटू 2 टू द पावर 110 लिख सकते हैं अपॉन 5। अब 2 इंटू 4 टू द पावर 55 लिख सकते हैं। तो कैसे लिख सकते हैं इसको, देखिए 2 टू द पावर 110 है, तो हम 2 स्क्वायर लिख सकते हैं और इसको 55 लिख सकते हैं, और 2 स्क्वायर इज इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है, 4 लिखा जा सकता है टू द पावर 55, ठीक है। तो 2 इंटू 4 टू द पावर 55 अपॉन 5। अब 2 इंटू 4 को हम क्या लिख सकते हैं, 5 माइनस 1 फॉर्म में आ गया, टू द पावर 55 अपॉन 5, तो x माइनस ए अपॉन एक्स टू द पावर n अपॉन x इस फॉर्म में आ गया। इसका सीधा क्या आ जाएगा, 2 तो 2 है और a टू द पावर n आ जाएगा, तो a क्या है हमारा, -1 है टू द पावर 55, तो -1 टू द पावर 55 -1 होता है, -1 टू 2 कितना होता है, -2 होता है। लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, ये 5 ऐड करना पड़ेगा यहाँ पे, तो कितना हो गया, 3 हो गया, ठीक है। तो ये कुछ ट्रिक्स हैं। अच्छा, ऑप्टोशियन मेथड एक मेथड है, इसका कंसेप्ट है, ट्रिक्स के रूप में भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ए टू द पावर डी फाई अपॉन डी यदि हो तो रिमाइंडर 1 होगा। तो डी फाई जो है उसको क्या कहते हैं, टोशियन कहते हैं। ए डी रिलेटिवली प्राइम है और को प्राइम नंबर्स हैं। कब कब ऐसा होगा, ए और डी रिलेटिवली प्राइम नंबर्स होने चाहिए या को प्राइम नंबर होने चाहिए। तो हम
टोशेंट कैसे निकालेंगे, हाउ टू फाइंड टोशेंट? तो फिर 5 के लिए हम क्या लिखेंगे, 5 1 माइनस 1/5, तो कितना हो जाएगा इसका, 4 होगा। ठीक है, कैसे कर लीजिए इसको, 5 1 माइनस 1/5, इसको सॉल्व कीजिए, 5 तो क्या बचेगा, 5 यहाँ पे एलसीएम कितना आएगा, 5 5 माइनस 1 4 बचेगा, 5 5 कट गया, कितना बचा, 4 बचा। ठीक है, उसी तरह 10 का क्वेश्चन क्या होगा, 10 का क्वेश्चन क्या हो जाएगा, 2 इंटू 5, तो यहाँ पे इसको इस फॉर्म में लिखेंगे, इसी फॉर्म में इसको लिखेंगे, तो यहाँ पे 10 आ जाएगा, 1 माइनस 1/2 हो जाएगा 2 के लिए, और 5 के लिए क्या लिखेंगे, 1 माइनस 1/5, तो ये हो गया। ठीक है, और इसका भी आंसर क्या आएगा, 4 आएगा। ठीक है, अच्छा, तो देखिए 5 10 ये सब का कितना आ रहा है आंसर, 4 आ रहा है। ठीक है, तो 2 का पावर है 111। हाँ, अब इसको सॉल्व करते हैं, तो अपॉन 5 है, तो डिवाइड 111 बाय d5, तो d5 और 4, d5 यदि करेंगे, d5 के बदले में 5 लिखेंगे, 5 के बदले में 5 लिखेंगे, तो इसका क्या आ जाएगा, 4 हो जाएगा। ठीक है, अच्छा, तो 111 बाई 4, तो रिमाइंडर क्या बचेगा, टोशन थ्योरम से रिमाइंडर बचेगा 3। अब तो देखिए यहाँ पे 2 टू द पावर 3 हो गया अपॉन 5, 8/5, रिमाइंडर 3 बच गया। ठीक है, तो ध्यान ये देना है कि, अच्छा इसका कंसेप्ट और देख लीजिए, एनी प्राइम नंबर ए, टोशेंट इज इक्वल टू ए 1 माइनस 1/a और इज इक्वल टू a माइनस 1। ठीक है, अब टोशन 17 टोशन ऑफ 17 इज इक्वल टू 16 हो जाएगा, 13 इज इक्वल टू 12 हो जाएगा। क्लियर है, और एक बार इस सम को देख लेते हैं। ठीक है, और एक बार इस सम को देखते हैं, तो आपका दिया हुआ है 2 टू द पावर 111/5, डिवाइड 111 बाई d5, तो हमारा कितना आ जाएगा, d5 इज इक्वल टू 4। ठीक है, तो 5 से यदि 111 को हम डिवाइड करते हैं, हाँ d5 से, तो कितना आएगा, 4 आएगा, तो 111 को 4 से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर कितना बचेगा, 3 बचेगा। अब 2 टू द पावर 111 के बदले में हम लिख सकते हैं 2 टू द पावर 3 अपॉन 5, 8/5, अब रिमाइंडर बचा 3। अच्छा, कुछ लोगों का कहना है कि टोशन मेथड समझ में नहीं आया, चलिए मैं इसको फिर से समझाता हूं। इस फॉर्म को याद रखिएगा, a टू द पावर d5 अपॉन d, ऐसा हो तो रिमाइंडर 1 बचेगा। ठीक है, और d5 को टोशन कहते हैं, और a और d ये प्राइम नंबर होंगे या को प्राइम नंबर होंगे। अब ये सम देखिए यहाँ पे, अब कुछ नहीं देखना है, ये सम 2 टू द पावर 111/5। ठीक है, अब देखिए इसको मिलाइए इस फॉर्म से, 5 डिवाइड हो रहा है, ठीक है, और पावर में कितना है, 111 है, तो 111 को आप 5 से डिवाइड कीजिए, तो कितना आएगा, 111 को 5 से डिवाइड कीजिए d5 का, तो हमारा कितना आएगा, 1 रिमाइंडर, यदि 1 रिमाइंडर होता है, यहाँ पे 1 रिमाइंडर आता है, ठीक, 110 आ जाए, 1 रिमाइंडर है, तो d5 टोशेंट है, तो d5 टोशेंट कहलाएगा। ठीक है, अब टोशेंट d5 टोशेंट कहलाएगा, d5 टोशेंट, तो इस केस में
टोशेंट क्या हो गया इस केस में हमारा, देखिए 111 को 5 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमारा 1 आ रहा है। तो इस फॉर्मेट में है a टू द पावर a क्या है 2 है, d5 कितना है 111 है और d कितना है 5 है। और हम यदि 111 को 5 से डिवाइड करते हैं रिमाइंडर हमारा 1 बचता है। ठीक है, तो ये पूरा ये सेटिस्फाई कर रहा है, ये सेटिस्फाई कर रहा है। इसका मतलब क्या है, हमारा d5 क्या है टोशेंट कहलाएगा। ठीक है, ये हो गया। अच्छा, ए और डी रिलेटिव प्राइम होना चाहिए। 2 और ए क्या है 2 है और डी क्या है 5 है। 2 और 5 क्या है रिलेटिव प्राइम है। तो हमारा ये पूरा टोशन का कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। यहाँ पे पूरा का पूरा कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। प्राइम या को प्राइम, तो 2 और 5 प्राइम नंबर्स हैं। ठीक है, अब हम जब ये पूरा सेटिस्फाई हो गया तो 5 क्या हो गया हमारा, 5 क्या हो गया टोशेंट हो गया। अब d5, अब टोशेंट जब हो गया तो हम d5 इजकल टू क्या लिख सकते हैं हम, इसका d5 टोशेंट, यहाँ पे देखिए 5 का टोशेंट क्या होगा 5 इंटू 1 माइनस 1/5। तो इसको सॉल्व कीजिए, 5 का टोशेंट क्या हो रहा है 4 हो रहा है। तो 5 का टोशेंट हम क्या लिखेंगे 4 लिख दिए। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो सबसे पहले 2 टू द पावर 111/5 का यदि रिमाइंडर 1 बचे, रिमाइंडर तो यहाँ पे 111/5 कीजिए, रिमाइंडर 1 बचता है। और जब ये 1 बचता है तो d5 को हम टोशेंट कहते हैं। तो यहाँ पे d5 को हम टोशेंट कहेंगे, d5 इजकल टू d5 को हम टोशेंट कहेंगे। और d5 का वैल्यू कितना होता है 4 होता है। यहाँ से देखिए, यहाँ से टोशेंट 5 का वैल्यू 4 होता है। ठीक है, अब आगे बढ़िए। अब जब हमारा 4 टोशेंट हमारा 4 हो गया तो 111 को हम टोशेंट से डिवाइड करेंगे, दैट इज 4 से डिवाइड करेंगे। रिमाइंडर कितना बचेगा 108 जाता है और 3 बचेगा, 111 माइनस 108 तो 3 बचा हमारा। ठीक है, रिमाइंडर 3 बच गया। अब क्या करेंगे, अब 2 टू द पावर 11 के बदले में हम क्या लिखेंगे 2 टू द पावर 3 लिखेंगे अपॉन 5। 2 टू द पावर 3 कितना 8 होता है अपॉन 5, रिमाइंडर कितना हो गया 3 हो गया। अब आशा करते हैं कि आप लोगों को क्लियर होगा। ठीक है, 2-3 बार वीडियो को देखिए, आराम से क्लियर हो जाएगा। अच्छा, फॉर एनी प्राइम नंबर ए टोशेंट ए इज इक्वल टू ए मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस 1 अपॉन ए, ये फॉर्मूला है। अब जैसे 17 का टोशेंट निकालना है तो कितना हो जाएगा, इस फॉर्मूला में बैठा दीजिए 17 इंटू 1 माइनस 1/17। हाँ, तो इसको कितना हो जाएगा 16। तो हाँ, इसका सॉल्व करना है तो ये कितना हो जाएगा a-1। तो 17 का टोशेंट निकालना है, इस फॉर्मूला में छोड़िए, एक आसान सा फॉर्मूला में डालिए a-1 के फॉर्मूला में। तो 17 माइनस 1 16, तो 16 हो गया। 13 का टोशेंट क्या होगा 12 हो गया। ठीक है, अब देखिए ये टोशेंट बेस्ड कुछ सम है। अब देखिए 3 टू द पावर 2146 अपॉन 17, रिमाइंडर निकालना है। तो यहां पे देखिए 17 है, टोशेंट 17 हो गया। सेम उसी फॉर्मूला में इसको डालना है, a टू द पावर d5 अपॉन d, और रिमाइंडर कितना बचेगा, यदि 1 बचता है तो इस केस में भी 1 बचता है, तो वो हमारा 17 हो गया टोशेंट। टोशेंट ऑफ 17 इज इक्वल टू 16। ठीक है, अब जो पावर है 2146 उसको 16 से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर मेरा 2 बचा। तो इसका 3 टू द पावर 2146 का कितना हो जाएगा 3 स्क्वायर हो जाएगा अपॉन 17। 3 स्क्वायर अपॉन 17, इसका यदि आप रिमाइंडर निकालना चाहें तो कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा इसका। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 2 टू द पावर 5557 अपॉन 13। ये भी टोशन में आता है, a टू द पावर d5 अपॉन d के फॉर्म में आता है, और इसका रिमाइंडर 1 बचेगा। तो इसका टोशन क्या हो गया 13, इसका टोशन हो गया 13 का टोशन क्या हो गया 12 हो गया। तो 5557 अपॉन 12 करेंगे, रिमाइंडर 1 बचेगा। अब 2 टू द पावर 5557 के बदले में 2 टू द पावर 1 लिखेंगे अपॉन 13 करेंगे, रिमाइंडर इस केस में कितना बचेगा 2 बचेगा।
नेक्स्ट है 32 टू द पावर 32 टू द पावर 32 अपॉन 7। इस केस में टोशेंट क्या होगा? 7 होगा। क्यों होगा? उसी फॉर्म में आ गया, ए टू द पावर d5 अपॉन डी। ठीक है, रिमाइंडर 1 बच रहा है। तो 7 का टोशेंट क्या हो गया? 6 हो गया। तो 32 टू द पावर 32 अपॉन 6 यदि हम लिखेंगे तो टोशन से डिवाइड किए तो हमारा 36 माइनस 4 लिखेंगे। 32 के बदले में 36 माइनस 4 लिख सकते हैं। 32 के बदले में 36 माइनस 4। ठीक है, टू द पावर 32 वैसा ही रहेगा अपॉन 6। ठीक है, अब इसका ये किस फॉर्म में आ गया? तो ये x टू द पावर x माइनस ए टू द पावर n अपॉन x इस फॉर्म में आ गया। अब इसका रिमाइंडर क्या हो जाएगा? a हो जाएगा। अब 4 हो गया रिमाइंडर। अब इसको देखते हैं 32 टू द पावर 4 इंस्टेड ऑफ 32 टू द पावर 32 हम 32 टू द पावर 4 लिखेंगे अपॉन 7। तो 32 को फिर से 28 प्लस 4 लिख सकते हैं टू द पावर 4 अपॉन 7। तो इसको फिर हम क्या कर सकते हैं? फिर उसी फॉर्म में आ गया x टू द पावर x प्लस ए टू द पावर x के फॉर्म में इसको लिखेंगे तो कितना आ जाएगा? 4 टू द पावर 4 अपॉन 7, या इसको 4 टू द पावर 4 अपॉन 7 तो 16 टू 16 लिख सकते हैं। 7 से हम डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 16 का ये प्लस 2 यहाँ पे 14 होता है, 2 रिमाइंडर बचेगा। यहाँ पे 14 होता है, 2 रिमाइंडर बचेगा। तो रिमाइंडर कितना हो गया? 2 इंटू 2 4 हो गया। इस तरह से। अब नेक्स्ट है एक उसी तरह का सम है 32 टू द पावर 32 टू द पावर 32 अपॉन 9। तो 9 को हम 3 स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये इस फॉर्म में हो गया टोशन के का 9 d5 इजिकल टू 9 1 अपॉन 1 माइनस 1 अपॉन 3। तो ये हो गया टोशन हो गया 6। ठीक है, अब 32 टू द पावर 32 और यहाँ पे 6 लिख दिए, टोशन से डिवाइड किए 6 लिख दिए। अब क्या हो जाएगा? इस केस में हमारा रिमाइंडर 4 होगा। ठीक है, क्यों 4 होगा? तो क्योंकि पिछले समय हमने किया था उसी तरह से 36 माइनस 4 लिख सकते हैं 32 को। तो 36 माइनस 4 टू द पावर 32 अपॉन 6। तो उस फॉर्म में क्या होगा? रिमाइंडर 4 होगा। तो 32 टू द पावर 4 अपॉन 9। अब यहाँ पे 32 टू द पावर 32 के बदले में हम क्या लिखेंगे? 32 टू द पावर 4, यहाँ पे जो बचा है वो 4 अपॉन 9। इसको फिर 32 को हम 27 प्लस 5 टू द पावर 4 अपॉन 9 लिख सकते हैं। तो इसका फिर x टू द पावर x प्लस ए टू द पावर n अपॉन x के फॉर्म में आ गया। तो हम इसको क्या लिखेंगे? इसका देखिए 27 अपॉन 9 ये तो पूरा कट जाएगा, इसमें कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। तो क्या बचेगा रिमाइंडर? इसका बचेगा 5 टू द पावर 4 अपॉन 9, इसी का रिमाइंडर बचेगा। तो 5 टू द पावर 4 को हम 25 इंटू 25 लिख सकते हैं। 9 से जब डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा? इसका कितना रिमाइंडर बचेगा? 27 होता तो 9 से कटता। तो 25 में कितना ऐड करेंगे? 27 या 27 में कितना? 27 तो है नहीं, 2 कम है इसलिए -2। और फिर उसी तरह इसका भी -2 इंटू -2 ये 4 हो गया। तो इस तरह से टोशेंट के थ्योरम से ये सम शॉर्टकट में सॉल्व किए जा सकते हैं। और एक थ्योरम है फर्मेट थ्योरम। फर्मेट थ्योरम का फॉर्मूला यह है a टू द पावर p माइनस 1 अपॉन p यदि इस फॉर्म में हो और p क्या है? प्राइम नंबर हो और a और p दोनों ही को प्राइम हो तो रिमाइंडर हमेशा 1 होगा। ठीक है, एक सम कर लेते हैं, बड़ा आसान सा सम है 2 टू द पावर 100 अपॉन 101। अब देखिए 2 टू द पावर 100 को हम क्या लिख सकते हैं? 2 टू द पावर 100 को हम
अपॉन 101 तो 2 टू द पावर 100 अपॉन 100, तो 2 टू द पावर 100 को हम ऐसे फॉर्म में लिख सकते हैं 101 माइनस 1 अपॉन 100। तो देखिए इसे कंपेयर कीजिए, इससे आप कंपेयर कीजिए, तो यहाँ पे a क्या है 2 है, p क्या है 101 है, -1 अपॉन p अपॉन ये 101 है, यहाँ पे क्वेश्चन में भी 101 है, तो 101 हो गया। तो ऐसा फॉर्म में, इस फॉर्म में आ गया, सेम फॉर्म में आ गया, फॉर्मेट थ्योरम के फॉर्म में। इसका रिमाइंडर क्या हो जाएगा, रिमाइंडर 1 हो जाएगा, यहाँ पे रिमाइंडर 1 है। बस सवाल को देखते ही सेकंड्स में ये सॉल्व हो जाएंगे यदि आपको कंसेप्ट पता हो तो। ठीक है, तो आगे के और सम्स नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आपका आज का दिन शुभ हो और आपको एग्जाम्स में सफलता मिले, इस शुभकामनाओं के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। यदि आप लोग अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। थैंक यू वेरी मच।